एक ऐसी एकादशी जिसके व्रत करने से मिट जाते हैं सारे पाप। आइए जानते हैं इसकी कथा। आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष में जो एकादशी आती है उसे योगिनी एकादशी कहते हैं। तो इसकी कथा जानते हैं। पूर्व काल में अलकापुरी के राजा कुबेर के यहाँ एक माली रहता था। उसका नाम था हेम और उसकी एक सुंदर पत्नी थी जिसका नाम था विशालाक्षी। हेम का ये काम था कि वो रोज सुबह राजा कुबेर के लिए शिव जी की पूजा के लिए मानसरोवर झील से कमल के फूल लाया करता था। एक दिन हेम मानसरोवर से फूल तो लेकर आया पर कामातुर होकर हेम विशालाक्षी के साथ हास्य प्रमोद में लगा रहा और राजा को फूल ना दिए। उधर राजा कुबेर जो कि शिव जी के परम भक्त थे, शिव जी की पूजा में फूल ना होने के कारण देर होने से क्रोधित हो गए। उन्होंने अपने सैनिकों को माली हेम का पता लगाने के लिए भेजा। राजा की आज्ञा से जब सैनिक माली के घर गए तो उन्होंने ये सब देखा कि हेम तो अपनी पत्नी विशालाक्षी के साथ आनंद प्रमोद में व्यस्त है। उन्होंने राजा को सारी बात बता दी। ये सुनकर राजा ने हेम को बंदी बनाकर लाने के लिए कहा। राजा की आज्ञा से सैनिकों ने हेम को बंदी बनाकर राजा के सामने पेश किया। राजा कुबेर ने क्रोध में ये श्राप दिया कि उसका पतन होगा और वो धरती लोक में गिरकर कुष्ठ रोग से ग्रसित हो जाएगा और उसकी पत्नी से वियोग हो जाएगा। राजा के श्राप के कारण हेम अलकापुरी से धरती लोक पर गिर गया, यानी कि उसका जन्म मनुष्य योनि में हुआ और वो कुष्ठ रोग से ग्रसित होकर कई तरह के कष्ट भोगता रहा। लेकिन एक दिन उसके पूर्व जन्म के अच्छे कर्मों के कारण उसकी भेंट ऋषि मार्कंडे से हुई। वो वन में भटकते हुए ऋषि मार्कंडे के आश्रम तक जा पहुंचा और ऋषि मार्कंडे से अपनी सारी व्यथा सुनाई कि कैसे उसने पिछले जन्म में क्या कर्म किए जिसके कारण उसकी ये व्यथा हुई। देव कृपा से उसके उसके पिछले जन्म का सारा वृतांत याद था। तब ऋषि मार्कंडे ने उसे आषाढ़ कृष्ण पक्ष योगिनी एकादशी करने के लिए कहा और उसे एकादशी व्रत की सारी विधि बताई। ऋषि के कहे अनुसार उसने विधिवत योगिनी एकादशी का व्रत किया और श्राप से मुक्ति पाई। कुष्ठ रोग से छूटकर अपने पहले वाले रूप में आ गया और अलकापुरी में अपनी पत्नी विशालाक्षी के साथ रहने लगा। इसी तरह योगिनी एकादशी के व्रत से अपने इस जन्म के साथ साथ पिछले जन्म के बुरे कर्मों का कारण जो दुख भोगने पड़ते हैं उन सब का अंत होता है। बोलो श्रीमन हरि नारायण भगवान की जय।